अरे क्या इधर आओ। आप लोग भी आ जाओ, अपने आवाज पीछे आ जाओ भाई। आइए आइए। आज बहुत ज्यादा यही हमारे खानदान आप ही होना क्या बात हुआ यार? उमरी गाड़ी को शपथ लेनी है। मैं आगे आगे बोलूँगा, आप लोग मैं सत्यनिष्ठा से शपथ लेता हूँ कि मैं राष्ट्र की एकता, अखंडता और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए स्वयं को समर्पित करूँगा और अपने देशवासियों के बीच यह संदेश फैलाने के भी भरसक प्रयत्न करूँगा। मैं यह शपथ अपने देश की एकता की भावना से ले रहा हूँ, जिसे सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूरदर्शिता एवं कार्यों द्वारा संभव बनाया जा सका। मैं अपने देश की आंतरिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अपना योगदान करने का भी सत्यनिष्ठा से संकल्प लेता हूँ। I solemnly pledge that I dedicate myself to preserve the unity, integrity and security of the nation, and also strive hard to spread this message among my fellow countrymen. I take this pledge in the spirit of unification of my country, which was made possible by the vision and action of Sardar Vallabhbhai Patel. I also solemnly resolve to make my own contribution to ensure internal security of my country.
Good morning, respected DRM sir, ADRM sir, branch officers, staff members present here. I welcome you all to the occasion of National Unity Day, which is being celebrated to mark the birth anniversary of Iron Man of India, Shri Sardar Vallabhbhai Patel. He was well known for integrating 562 princely states of India, and this event marks the emphasis of government of India towards unity, integrity and security of the nation. In the spirit of Ek Bharat, Shresth Bharat. Now I request DRM sir to offer a florid tribute to the portrait of I request ADRM sirs to also offer flowers to the portrait of Sardar Vallabhbhai Patel. Other branch officer may join please. ये वाला काम बंद करना पड़ेगा महाराज ने शपथ कराओ कि बैठा बैठा लगाना बंद कराओ मेहनत बर्बाद एक सेकंड दिया आप करके पूरा करके पूरा मेहनत की बर्बाद बोल रहा अभी तुमने आज देखा है, इसको देखा देखी करके और पूछेगा नीचे से आगे से इसको मतलब आपको करना है टीवी पे करके उसके सामने सजेस्ट कर देंगे वो आ जाएगा या उसी के ऊपर लगा लो टेम्परेचर भी कर लो आगे मतलब इसको एक बार कॉल कर दोगे ना तो भी हैंग नहीं है या फिर यहाँ पर परमानेंट फ्रेम लगवा देते हैं एक परमानेंट फ्रेम लगवा देते हैं उसी में उसी में लगा दो फिर दूसरा निकाला उसी जगह बोलो सब जगह नहीं हर जगह नहीं कागज तो एक जगह फिक्स कर दो request DRM sir to please administer the plate of Ekta Diwas. पीछे चलो ना मैं निष्ठा से शपथ लेता हूँ मैं राष्ट्र की एकता अखंडता और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए स्वयं को समर्पित करूंगा और अपने देशवासियों के बीच यह संदेश फैलाने का भी मकसद प्रयत्न करूंगा। मैं यह शपथ अपने देश की एकता की भावना से ले रहा हूँ जिसे सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूरदर्शिता एवं कार्यों द्वारा संभव बनाया जा सकता है। मैं अपने देश की आंतरिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अपना योगदान करने का भी सत्यनिष्ठा से संकल्प करता हूँ।